पासलर पी सिरप का इस्तेमाल पेट में दर्द, पेट में मरोड़, गैस और कब्ज़ की वजह से जो पेट में दर्द रहे उसके लिए पासलर पी का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अंदर जो एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है वो हायोसिन ब्यूटाइल ब्रोमाइड होता है। ये एक एंटी स्पाज्मोडिक और एंटीकोलिनर्जिक ड्रग है। अगर हम इसके डोजेज की बात करें तो 1 साल तक के जो बच्चे होते हैं उनको आधा चम्मच दिन में 3 बार देना चाहिए। जो बच्चे 1 साल से 3 साल की उम्र तक होते हैं उनको 1 चम्मच, जो बच्चे 3 साल से 5 साल तक की उम्र के होते हैं उनको 1.5 चम्मच तक देना चाहिए। जो बच्चे 6 साल से बड़े हों उनको 2 चम्मच दिन में 3 बार दे सकते हैं। पासलर पी सिरप का इस्तेमाल बुज़ुर्ग अफराद भी कर सकते हैं जिनको पेट में दर्द रहती हो, गैस हो, कब्ज़ की वजह से पेट में दर्द रहे तो पासलर पी का इस्तेमाल कर सकते हैं। हामला ख़वातीन पासलर पी मेडिसिन इस्तेमाल नहीं कर सकती।